घड़ी पे 11:11 या आपके फूड का बिल 555 रुपये या फिर किसी बुक के रैंडम पेज को खोलने पर 777 नजर आना, ये कोई कोइंसिडेंस नहीं है। ये है यूनिवर्स के डिवाइन सिंबल्स और संकेत जो यूनिवर्स आपको भेज रहा है कुछ बताने के लिए। एंजल नंबर्स वो स्पिरिचुअल फिनोमिना है जो आपको तब नजर आते हैं जब आप यूनिवर्स से अलाइनमेंट में आते हैं, यानी जब आपकी एनर्जी फ्रीक्वेंसी यूनिवर्स की एनर्जी फ्रीक्वेंसी के साथ मैच करती है, या फिर आप कोई लाइफ में डायलेमा फेस करते हैं, या आप स्पिरिचुअल अवेकनिंग की तरफ जा रहे हैं, या फिर आपकी लाइफ में कोई बहुत बड़ा बुरा फेस चल रहा है, तब आपको ये एंजल नंबर्स नजर आते हैं।